ये पॉइंट परेशान करता है ना। एक ये पॉइंट दर्द करता है। हाँ। टीला छोड़ो। ओह ओ दैया। उठाओ। कम आ रहा है। दबाव मैंने खोल दिया है, थोड़ा वक्त लगेगा पूरा ठीक होने में। उठाइए इस गर्दन, इसको उंगली को उठाइए। कहाँ प्रेशर पड़ रहा है उंगली उठाने से? यहाँ दर्द आ रहा है कंधे के पीछे। हाँ। इस उंगली को उठाइए। कहाँ आ रहा है? यहाँ पे कंधे के पीछे आ सारे रहा में है। आ रहा है। नस फुलाओ भाई।